الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يريدون أن يطفئوا نور الله بأفواههم ويأبى الله إلا أن يتم نوره ولو كره الكافرون صدق الله العظيم محترم سامعین اور معزز شرکائے بزم آج کی سنگین دور میں جب ہم اپنی نگاہیں اخبار پر ڈالتے ہیں یا ماحول کا جائزہ لیتے ہیں تو ہمیں معلوم ہوتا ہے کہ تمام دھارمک لیول پر جو لوگ ہیں وہ اسلام کو اس نشانہ بنا رہے ہیں تو آئیے آج ہم اسلام کی تاریخ پر نظر ڈالتے ہوئے یہ کوشش کریں گے کہ کیا اسلام کے خلاف ابتدائی سے یہ سازش ہو رہی ہے یا پھر اب اس کا ایجاد ہوا ہے دیکھیے جب آدم علیہ السلام نے جنت میں اللہ کی خلاف ورزی کرتے ہوئے ممنوع درخت کا پھل کھایا اور اس وقت اللہ کو ناراض کیا تو اللہ تعالیٰ نے بطور جرم ان کو اس دنیا میں بھیج دیا دوسری طرف شیاطین جو ایک شیطان اللہ کے حکموں کا خلاف ورزی کرتے ہوئے وہ اس دنیا میں بھی بھیج دیا گیا مردود قرار دے کر ایک طرف آدم علیہ السلام اس دنیا میں نازل ہو رہے تھے تو دوسری طرف شیطان بھی اس دنیا میں آ رہا تھا آدم علیہ السلام جب اس دنیا میں آئے اس وقت کسی بھائی کے طرف کسی دین کی تبلیغ کے طرف دعوت دینے کی ضرورت نہیں تھی اس وقت لوگ اللہ کے احکامات پر پورے مکمل طور و طریق پر چل رہے تھے لیکن شیطان نے جو قیامت کے دن تک مہلت مانگی تھی اپنے رب سے کہ اللہ تو ہمیں مہلت دے قیامت کے دن تک ہم تیرے بندوں کو اور تیرے نیک بندوں کو اچھائیوں کی طرف سے بھٹکا کر برائیوں کی طرف لے آئیں گے تو وہ اسی لیے اس دنیا میں آیا شیطان نہ آتا تو انسان کی پوری زندگی کا کوئی مقصد ہی نہ رہ جاتا شیطان کا اس دنیا میں بھیجنے کا مقصد بھی یہی تھا کہ وہ دیکھنا چاہتا تھا خالق انسان کہ کیا میرا بندہ وہ اللہ کے رسول کے اتباع کرتا ہے یا شیطان مردود کی اتباع کرتا ہے تو اسی طرح آدم علیہ السلام کے ساتھ ساتھ شیطان بھی آیا اس وقت برائی کے طرف شیطان تبلیغ کر رہا تھا لوگوں کے دلوں میں غصہ اور نفرتیں ڈالنے کی کوشش کر رہا تھا آخرکار آدم علیہ السلام کی اولادیں پھیلتی چلی گئی ان کی اولادیں بڑھتی چلی گئی آخر شیطان بھی ایک مرتبہ کامیاب ہو گیا وہ آدم کے بیٹے قابیل اور حابیل کے دلوں میں نفرت ڈالنے پر کامیاب ہو گیا اسی طرح اولادیں بڑھتی چلی گئی اور پھیلتی چلی گئی جب نوح علیہ السلام کا دور آیا تو شیطان نے ان کے دلوں میں یہ بات ڈالی کہ تم کیا نہیں چاہتے کہ تمہارے درمیان سے جو معزز لوگ جو اس دنیا سے گزر چکے ہیں وہ کتنے با اخلاق ہیں وہ کتنے اللہ کی عبادت کیا کرتے تھے شیطان انسانوں کے پاس انسانی شکل میں آ کر کہہ رہا تھا کہ کیا تم نہیں چاہتے کہ وہ تمہارے درمیان ہمیشہ کے لیے رہیں تم ہمیشہ ان کو اپنے درمیان پاؤ تو تم ایسا کرو کہ تم ان کی شکلیں بنا کر دیواروں پر ٹانگ دو تو ان لوگوں نے بھی ایسا کیا تصویر بنا کر ان معزز لوگوں کی وہ اپنے گھروں میں ٹانگنے لگے پھر شیطان نے اور تبلیغ کی اور شیطان
इंसानों ने इस पर भी कामयाबी हासिल कर ली कि लोगों को उसके मुजस्समे बनाकर चौराहे पर लगाने का हुक्म दिया और वो लोग उस पर अमल करते रहे और इसको बुराई का कोई जुज न समझा और वो इस पर करते चले गए। शैतान ने उन्हें हुक्म दिया कि तुम उन्हें सलामी पेश किया करो, फिर हुक्म दिया कि तुम उस पर सजदा किया करो और आने वाली पीढ़ियां जो थी फिर शैतान को तब्दील करने की जरूरत न पड़ी। फिर उनकी औलादें आई और उन्होंने देखा कि उनके आबा व अजदाद जो थे वो इस तरह किया करते थे, तो उन सब ने भी इस तरह करना शुरू कर दिया। वहीं से फिर बुत परस्ती का आगाज हो गया और इसी तरह और चलता गया। मूसा अलैहि सलाम के दौर पे जब उन्होंने ये समझा कि मूसा अलैहि सलाम आखिरी नबी है और उन्होंने आखिरी नबी मूसा अलैहि सलाम को समझकर अपनी जिंदगी गुजारना शुरू कर दी, वहां से दूसरा धर्म नसरानी का आगाज हो गया। फिर ईसा अलैहि सलाम आए, उन्होंने समझा कि ईसा अलैहि सलाम के कोई वालिद नहीं थे, बगैर वालिद का कैसे कोई पैदा हो सकता है। उन्होंने ये कहना शुरू कर दिया कि ईसा अलैहि सलाम अल्लाह के बेटे हैं और उन्होंने इसको एक नया दीन बनाकर मसीहियत का आगाज कर दिया। फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए और उन्होंने बताया कि तुम से पहले जितने अंबिया और रसूल आए हैं, जितने किताबें नाजिल हुई है, वो सब किताबें अल्लाह ही की थी, वो सब तुम्हें अल्लाह के आलाए करीमती राह बुलंद करने के लिए थी। लेकिन तुम्हें मैं एक बात बताता हूँ कि अब आखिरी जो नबी है मैं वो हूँ, इसके बाद कोई नबी नहीं आने वाला, इसके बाद कोई शरीयत नहीं आने वाला। और इसी तरह ये नए नए धर्मों का आगाज शुरू होता चला गया और इस्लाम के खिलाफ जब इब्राहिम अलैहिस्सलाम आए तो उन्होंने उनको उनसे रोक कर अल्लाह की इबादत के तरफ गामजन करना चाहा और उन्होंने उनको तबलीग किया कि देखो शैतान जो है तुमको बहका कर नए धर्म के तरफ और नए दीन के तरफ तुमको ले आया है, लेकिन ये सब गलत है। अगर कोई माबूद हकीकी है तो वो वही खुदा है जो तुमको पैदा किया है। फिर उनको ये बात बतलाई गई लेकिन वो इससे इनकार करते रहे। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने एक दिन मौका पाया कि सब लोग, एक मेला लगता था, बाजार लगती थी, वहां चले गए। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने बुतों को तोड़कर जो उनमें से सबसे बड़ा बुत था उनके शाने में कुल्हाड़ी लटका दी और उनसे कहने लगा कि अब देखते हैं कि लोग क्या करते हैं। जब लोग लौटे और अपनी माबूद गाह में दाखिल हुए कि उनके दरमियान सजदा बजा लाया जाए तो उन्होंने देखा कि बुतों को तोड़ दिया गया है, तो वहां लोग हड़कंप मचाने लगे कि ये कौन कर सकता है। उनके बाद उनके दरमियान एक शख्स ने बात कही कि ऐसा इब्राहिम ही कर सकता है, वो ऐसा ही बात किया करता था, बुतों की तोड़ने की बात किया करता था। आखिरकार इब्राहिम अलैहिस्सलाम के पास वो लोग हाजिर हुए और उनसे सवाल किया कि क्या आपने शायद हमारी बुतों को तोड़ा है। उन्होंने इनकार कर दिया और कहा कि जाओ तुम अपनी माबूदों से पूछ कर देखो, अगर वो बोलते हो तुम उसके सामने खाने के लिए रिस्क रखा किया करते थे, लेकिन वो अपने से वो खाना नहीं खा सकता था बल्कि उसे चूहा खा जाया करते थे, वो खुद से अपनी जगह से दूसरी जगह मुतहर्रिक नहीं हो सकते, तो हम कैसे बता सकते हैं। जा पूछो अपने माबूदों से, अगर वो बोल सकते हो, अगर वो कुछ नहीं कर सकते तो तुम कैसे माबूद बनाते हो। आखिरकार सबने समझा कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने ऐसा किया है। फिर एक आग का एक मैदान में लकड़ी जलाकर आग जलाया गया, वो इतनी दहकती हुई थी कि वो आसमानों को छू रही थी। अल्लाह तबारक व तआला ने आग को हुक्म दिया कि जब इब्राहिम अलैहिस्सलाम को डाला जाए तो तुम इब्राहिम अलैहिस्सलाम के लिए ठंड बन जाना, वो ठंड जो सलामती का जरिया हो, इतना ठंड भी ना होना कि उनको तकलीफ पहुंचे। या नाहूतूनी बर्दम व सलाम अला इब्राहिम। इब्राहिम अलैहिस्सलाम को उनमें फेंका गया, इब्राहिम अलैहिस्सलाम उसमें जैसे ही दाखिल हुए फूल कमल के फूल की तरह आग बन गई और वो इतनी ठंडक कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम पर जाकर बैठ गए और बिल्कुल आराम से बैठे हैं। उनको देखकर लोग हैरत में पड़ गए कि कैसे एक शख्स आग में इस तरह बैठ सकता है, उसकी एक चिंगारी हमें छू जाती है तो कितना तकलीफ होती है। इसी तरह शैतान ने पहले लोगों के दिलों में नफरत डाली, फिर लोगों को बुत परस्ती पर आमादा किया, फिर आने वाले कौमों के दिलों में इस्लाम के खिलाफ नफरत डाल दी। अब वो अपने धर्मों को मानने के साथ साथ इस्लाम के खिलाफ वो मुतहर्रिक है, वो इस्लाम के खिलाफ साजिश हर वक्त कर रहे हैं। वही दौर अब इस दौर में अंगड़ाइयां ले रही है।
कई नई नई इजादात के जरिए से, नए नए मशवरे और साजिशों के जरिए से इस्लाम की बुनियादों को उखाड़ कर फेंकने की साजिश कर रहे हैं। लोगों को नई नई टेक्नोलॉजी के जरिए से, नए नए बहकावे के जरिए से इस्लाम को किस तरह मिटाया जाए, उनका यही सबसे बड़ा मकसद बन गया है। इसके लिए वो अपने माली कुर्बानी, जिस्मानी कुर्बानी और हर तरह की कुर्बानी देने के लिए राजी है। वो हर दिन रात में सबसे ज्यादा उनकी फिक्र हो रही है, उनका एक संगठन बन चुका है। वो इस्लाम को मिटाने के लिए, इस्लाम को बर्बाद करने के लिए हमेशा वो आगे बढ़ रहे हैं, लेकिन उन्हें मालूम नहीं कि जो मुसलमान के दिल में ईमानी चराग जलता है, जिसके दिल में थोड़ा सा भी ईमान का चराग है, हर दौर में आप देख लीजिए, आपको ऐसा मालूम होगा बगदाद की वो शहर जहाँ से ऐसा लग रहा था कि यहाँ की इस्लाम की नामो निशान नहीं रहेगी, लेकिन वो आज इस्लाम की दीन के लिए सबसे बड़ा मकसद और सबसे बड़ा मरकज साबित होकर रह गया। हर दौर में एक अदना सा इस्लाम का सिपाही भी इस्लाम पर जब गुस्से एतराज उठी तो उसके दरमियान हमेशा एक ऐसी शख्सियत आई जो इस्लाम की इन साजिशों से और इस्लाम को कामयाबी दिलाने के लिए उन्होंने अपने ताकत का मुजाहिरा किया, अपने जिस्म का मुजाहिरा किया, अपने माल का मुजाहिरा किया और इस्लाम को बुलंदी देने के लिए अपनी सब कुछ निछावर कर दी और आखिरकार वो शहादत की लिबास पहनकर इस दुनिया से बखुशी रहकर चले गए। आप देखिए आज हमारी हालत नाजुक हो सकती है। एक मुसलमान वो शराब पी सकता है, वो जिना कर सकता है, वो अपनी वालिदैन की नाफरमानी कर सकता है, लेकिन जब भी इस्लाम के खिलाफ उंगली उठेगी मुझे यकीन है कि जिस तरह से पहले आने वाले मुसलमानों ने किया, आने वाला मुसलमान भी अपनी भाईचारगी के साथ और अपनी इख्वत और भाईचारगी के साथ और तमाम चीजों को पसे पुश्त डालकर वो इस चीज की तरफ मुखालिफत के खिलाफ वो आवाज उठाता रहेगा और हर दौर में मुसलमान अपनी ईमान के जरिए से आगे बढ़ने की कोशिश करेगा। इस्लाम मुसलमान के दिलों में जितने भी नफरतें हो सकती हो, वो अपने भाई की नफरतों में डूबा रहता हो, लेकिन वो एक साथ होकर जब ऐसा वक्त होगा तो वो आगे बढ़ सकता है। कि उन्होंने हमारी तारीख का मुताला नहीं किया, वो सिर्फ ये समझते रहे कि हम इस्लाम को उखाड़ कर फेंक देंगे, ऐसा हरगिज हर दौर में मुमकिन नहीं हो सकता। ईमान वाला है तो अल्लाह की खुशी के लिए और नबी की सुन्नत की जिंदगी के लिए और बाहयात मकसद के लिए वो जिंदा रहेगा। इज्जत से जिएंगे तो जी लेंगे, वरना जामे शहादत पी लेंगे। इसी शेर के मुआफिक हमारे सहाबा ने और हमारे बाशूर दानिशमरों ने इस बात पर यकीन रखते हुए जिंदगी गुजारी और वो इस्लाम की सरबुलंदी को कायम रखा। और आज भी इंशाअल्लाह हम में से बहुत से ऐसे लोग हैं जब इस्लाम को उखाड़ने की बात आएगी तो वो खुल कर सामने आएंगे और माली एतबार से हो या जिस्मानी एतबार से या किसी और एतबार से वो अपना साथ देंगे। अल्लाह तबारक व ताला हम सबको अपनी तमाम दुश्मनी और तमाम नफरतों को पसे पुश्त डालकर इस्लाम की बुलंदी के लिए हमारा जान और हमारा माल कुर्बान करने का तौफीक अता फरमाए। इंशाअल्लाह हम सब ऐसे मौक़ों का मुकाबला करेंगे और हम अपनी आपसी नफरतों को पसे पुश्त डालकर इस चीज़ में हम मेहनत करेंगे। मेरे भाइयों यही चीज़ हमारी कामयाबी है। अगर कोई शहादत नसीब कर लेता है तो उसके लिए सबसे बड़ी कामयाबी है, लेकिन वो चीज़ हो तो इंसाफ पर कायम हो, वो चीज़ हो तो ईमान और इस्लाम पर कायम हो। अगर इसके खिलाफ कोई अपनी ज़ाती फ़ायदे के लिए अगर शहादत को आता है तो वो शहादत शहादत नहीं है बल्कि वो मौत है। अगर अल्लाह को राजी करने के लिए और एक इंसाफ को कायम करने के लिए वो लड़ता है और अपने किसी भी चीज को कुर्बान करता है तो वो इंदल्लाह एक कर्ज के तौर पर है और अल्लाह ताला के ऊपर वो हक है कि वो कयामत के दिन आपको खुशहाल कर देगा। तो अल्लाह तबारक व ताला हम सब के दिलों से कमजोरी और ज़ोफ को दूर कर दे और हमेशा ईमानी चराग जलने की तौफीक अता फरमाए और जानी माली हर एतबार से नुसरत करने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह ताला हम सब को कहने सुनने से ज़्यादा अमल की तौफीक दे।